शुक्रिया करता हूँ मीडिया वाले लोगों का जो हर जगह इस वक्त बर्फ़बारी के होते हुए भी पहुँच रहे हैं। जहाँ जहाँ भी ड्राइव चलती है वहाँ वहाँ मीडिया वाले हमारे दोस्त आते हैं। हमने यहाँ जो सईद साहब का ये दीवार वगैरह कुछ इसमें बैंकर्स थे, ये तो हमने डिमॉलिश किए क्योंकि सईद साहब ने अपना मकान जो बनाया है ये दमहाल के गाँव में आता है। बाकी जो ज़मीन जहाँ जहाँ हमने डोज़र चलाए ये आर खशपोरा विलेज में आता है, ये सरकारी ज़मीन है, काश्तराई ज़मीन है और मौज़े आर खशपोरा के अवाम की लोगों की काश्तराई लैंड है। ये कल खेल के मैदान में काम आएगी या हॉस्पिटल बन जाएगा इसमें। ये तो बदकिस्मती से सईद साहब ने अपने तहवील में ले लिया था, अपने कब्ज़े में ले लिया था, तो अब हमने छुड़ा दी ये ज़मीन आज और इंशाल्लाह हम बाकी महकमों के साथ बात करेंगे। डीसी साहब या एसडीएम साहब की जो डायरेक्शन होगी ऊपर से तो हम हवाला कर देंगे उस महकमा को जहाँ ये ज़रूरत आएगी।